राव जी लाइव है ना पे, ये वीडियो नहीं, ये लाइव है। ये हमको धमकी देते हैं वीडियो बन कर। वीडियो बना रहे हो ना, कोई नहीं छोड़ दो। उठा तो नहीं सकते क्योंकि यहाँ वीडियो बना रही है भाई। उसको आवाज दे उसको, भाई भाई लाइव पे जा रहा है। ये फ्रंट बताऊं, चोर है जी, चोर है जी। ये देखे जी, ये पाकिस्तान के पूरे नाम इसने बदनाम कर दिया, चेक करो। ये आते हैं, लोगों की बकरी उठा के भाग जाते हैं, इसको हम लोग ढूंढते रह जाते हैं। पता ही नहीं, बिल्कुल फिक्र ही कोई नहीं। ये हमारा यहाँ दूसरा खिदमत के लिए लगाया हुआ है ताकि लोगों को देखे ये बकरी उठा के भगा के लेकर जा रहे। ये आजकल के माहौल है। आप इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आगे सियासतदानों तक पहुंच जाए। ये लोग सरकारी मुलाजिम भी हैं और देखें तनख्वाहें भी ले रहे हैं और चोरियां भी कर रहे हैं। बकरी तो हम ले आएंगे, इनका ऑफिस पता है हमें। चेक करो जी भाई, उठा के ले गए। वहां से आवाजें भी दे रहे थे कि बंद करो वीडियो। चेक करो, उठा के ले गए जी, चेक करो। ये हुकूमत का हाल है। चेक करो जी, ले गए। वो गरीब बंदा जी माजूर है, उससे बकरियां उठा के ले गए।